morning children. Today we will learn a very new topic, theorem 7.6, which will be helpful for your PA second test examination. So let us start learning 7.6. The theorem is कि टू साइड्स ऑफ ए ट्रायंगल आर अनइक्वल. अगर किसी एक ट्रायंगल का कोई दो साइड अनइक्वल हो, मतलब बराबर नहीं हो, द एंगल अपोजिट टू द लॉन्गर साइड इज लार्जर, तब जो एंगल बनेगा बड़े वाले साइड के अपोजिट में जो एंगल बनेगा वह क्या होगा, बड़ा होगा. लेट्स सी इन द फिगर, लेट्स अंडरस्टैंड थ्रू द फिगर, ज्योमेट्रिकल फिगर. हियर ट्रायंगल ए बी सी इन विच AB is in which AB is smaller than angle side, AB side is smaller than AD. Then what will happen? This is the longer side of this triangle AB, ABC. Then what will happen? This is the larger side. Angle opposite to the larger side. Here larger. Angle opposite to the larger side is angle B. So here angle B will be the greater angle from whom? Opposite to the shortest side. Angle opposite to the shortest side. Shortest side आपका क्या है? AB shortest side है. तो AB के opposite कौन सा angle बन रहा है आपका? Angle C. तो angle C क्या होगा आपका? Angle B से क्या होगा? छोटा होगा. Angle C will be the smallest, smaller angle than angle B. Because why angle B is greater? Because it is opposite to the longer side of this triangle, that is AC. AC is the longer side. AC आपका लंबा वाला side है. इसके opposite वाला जो angle होगा, वो छोटे वाले side के opposite वाले angle से क्या होगा? बड़ा होगा. Let's start proving this thing. Given what we have given, only a triangle ABC in which AC is greater than side AB. AC is greater than side AB. To prove, हमें क्या prove करना है? ये angle B. We can write angle B, angle ABC, angle ABC greater than angle ACB बोले या फिर BCA बोले, एक ही बात है. Angle ABC greater than ACB. We have to do. So for this proving, what we have to do? First of all, we have to do some construction. What construction will we do? We will take a D point on AC. Such that, और वो इस तरीके से ये पॉइंट लेंगे, such that AB हमारा AD के बराबर हो. And then after what will we do? We will join BD. BD को हम क्या कर देंगे? Join कर देंगे. ऐसा ही हमने क्या किया है? यहाँ पर किया है. Let's see. Construction, take a point D on AC. Already we have said that we will take the point D on side AC. That's why we have written over here. Take a point D on AC such that कि AB equals to AD. इस तरीके से ये point D लेना है इसी side के ऊपर कि AB के बराबर हमारा क्या हो जाए? D हो जाए. Then after what will we do? Join BD. हम क्या किए? BD को हमने क्या कर दिया? Join कर दिया. Now proof. Since AB equals to AD by construction, अब क्योंकि हमने construction से ये लिया था इस तरीके से B point कि AB मेरा AD के बराबर हो, that's why we have written over there AB equals to AD. Now in any triangle, as we know, if two sides are equal, then the angle opposite two equal sides also will be equal. तो AB के opposite आपका कौन सा side है? AB के opposite कौन सा angle है? AB के opposite आपका कौन सा angle है? ये वाला angle. और AD side के opposite कौन सा angle है? ये वाला angle. तो ये दोनों angle आपका क्या हो जाएगा? These two angles will be equal. Because these two side AB and AD are equal. That's why इस side के opposite वाला ये angle और इस side के opposite वाला ये angle क्या हो जाएगा आपका? Equal हो जाएगा. और reason भी हम लिख देंगे, angle opposite to equal sides are equal. And let it be equation first. Now, but ADB, look here the main point is over here, angle ADB. Angle ADB आपको कुछ दिख रहा है क्या? Angle ADB क्या है? Exterior angle है. किसका? कौन से ट्रायंगल का? BDC का. एक बात ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, angle ADB जो है exterior angle है. कौन से ट्रायंगल का? Angle BDC का. इस साइड से like this BDC. और ये वाला एंगल जो है, ये वाला इसी एंगल के बारे में हम बात कर रहे हैं. ये वाला जो एंगल है वह क्या है? इस ट्रायंगल का
एक्सटीरियर एंगल है। अब चूंकि एडीबी भी है एन एक्सटीरियर एंगल ऑफ ट्रायंगल बीसीडी, दैट्स व्हाई एंगल एडीबी, तो ये जो एंगल बनेगा, ये जो एंगल होगा वह क्या होगा, इस एंगल से भी बड़ा होगा और इस एंगल से भी बड़ा होगा। दैट्स व्हाई वी हैव रिटन ओवर हियर एंगल एडीबी इज ग्रेटर देन एंगल एसीबी। तो हमने यहां पर लिख दिया एसीबी से एडीबी क्या है, बड़ा है। नाउ एडीबी कैन बी रिटन एज एबीडी, व्हाई, बिकॉज़ एडीबी इक्वल्स टू एबीडी। कम फर्स्ट, एबीडी किसके बराबर है, एडीबी के बराबर है। एडीबी के जगह हम एबीडी आराम से लिख सकते हैं फ्रॉम फर्स्ट, और ये एसीबी एज इट इज। नाउ नाउ एबीडी, बट एबीडी ग्रेटर हो गया आपका एसीबी से। नाउ एंगल एबीसी, एंगल एबीसी, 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 ये पूरा एंगल, जब ये एंगल, ये छोटा एंगल इससे बड़ा है, ऑब्वियस सी बात है ये बड़ा एंगल भी इससे बड़ा होगा। क्यों? हमने यूक्लिड्स के एक एक्सियोम को पढ़ा था, वो एक्सियोम क्या था, द होल इज ग्रेटर देन अ पार्ट। तो ये एंगल जो है, ये वाला जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है, ये तो इस बड़े वाले एंगल का तो पार्ट ही तो है। ये वाला एंगल के बारे में हम बात कर रहे हैं, इस एंगल के बारे में, ये जो एंगल है इस बड़े वाले एंगल का तो पार्ट ही तो है। जब ये इससे बड़ा है, ऑब्वियस सी बात है ये बड़ा वाला एंगल भी क्या होगा, इससे बड़ा होगा। लाइक दिस वी हैव रिटन ओवर हियर एबीसी इज ग्रेटर देन एबीडी, व्हाई, बिकॉज़ द होल इज ग्रेटर देन अ पार्ट, देन एबीसी इज ऑल्सो ग्रेटर देन एसीबी। हेंस प्रूव। थैंक यू।